हेलो फ्रेंड, मैं आपका दोस्त गुड्डू मिस्त्री। ये मारुति सुजुकी की वैगनार के सीरीज इंजन है। इस गाड़ी में क्या दिक्कत थी? कस्टमर की कंप्लेंट थी, ये गाड़ी पानी जला रही थी और मोबिल कम कर रही थी। जब मैंने इस गाड़ी को इसे खोल कर देखा तो इस गाड़ी में क्या कंप्लेंट थी, ये मोबिल, ये पिस्टन लूज हो रही है। ये इस चक्कर में ये गाड़ी मोबिल कम कर रही थी और जो पानी जो कम कर रही थी उसका रीज़न ये है। इसका मैं फेस हेड का, इसका ब्लैक का और हेड का दोनों का फेस कराऊंगा खराब पर, और इसका इंजन पूरा ही ओवरहाल होगा। वैगनार के सीरीज इंजन का फिटिंग का काम चालू हो चुका है। मैंने ये पूरा काम करा, खराब का सारा काम होकर आ गया है। ये इसकी क्रैंक टर्न करा ली मैंने, और मैंने आपसे जैसे बोला था कि आपको मैं इसका ब्लैक फेस कराऊंगा। आप मैं देख सकते हैं मैंने इसका ब्लैक बिल्कुल फेस करा लिया है, और जब मैं इसका हेड फेस करूंगा तो हेड की भी फेसिंग आपके लिए दिखाऊंगा। और ये हैं इसके मेन बैरिंग, मैंने ओरिजिनली बैरिंग लिए हैं, स्टैंडर्ड के बैरिंग हैं, आप देख सकते हैं किर्लोस्कर के हैं ओरिजिनल बैरिंग। ये वाले जो मेन बैरिंग जो लगते हैं वो इस साइड में नीचे ब्लॉक में लगेंगे, आप देख, क्योंकि जो तेल का जो सर्कुलेशन है वो इन छेदों से आएगा क्रैंक के लिए। ये क्रैंक के साइड बार था, क्रैंक की प्ले खत्म करने के लिए ये वाला हिस्सा क्रैंक साइड में आएगा, और ये ब्लैक साइड में, थोड़ा पास में दिखावा यार, वहीं से पास हो। हाँ, ये हिस्सा क्रैंक साइड में आएगा, ये वाला जो खांचा कटा हुआ आप देख सकते हैं, और जो प्लेन साइड है ये ब्लैक साइड में आएगी। ये हम क्रैंक इसकी फिट कर रहे हैं। बंद कर ले। हमारी ये क्रैंक फिट हो गई है दोस्तों, आप देख सकते हैं क्रैंक बिल्कुल फ्री है बिल्कुल। अब मेरा इसमें नेक्स्ट प्रोसेस मेरा इसमें है कि इसकी रिंगें चेक करना कि इसको खराद वाले ने मेरा बोर्ड ठीक किया नहीं किया। देख सकते हैं ये भी सामान मैंने MGP का ही लिया, सामान में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं इंजन के मामले में। आप देख सकते हैं दोस्तों, इधर पास को ले आओ कैमरा। अब मैंने इसमें रिंग डाल के देख रहा हूँ, बिल्कुल ही गैप नहीं है, बिल्कुल बाल बराबर भी गैप नहीं है। आप देख सकते हैं ये इसका गैप है। आपको अगर गैप मालूम पड़ रहा हो, हमारा बोर खराद वाले ने एकदम एक्यूरेट करा है, बिल्कुल बढ़िया करा है बोर। और पिस्टन भी मैंने इसकी ओरिजिनली ली है मैंने MGP की। MGP में गोड्स की पिस्टन निकलती है, जो खराद वाले ने इसका जो रैपर था खराद वाले ने ही रख लिया है। हमारी पिस्टन इसमें फिट हो चुकी है, क्रैंक भी हमारी फ्री घूम रही है, देख सकते हैं आप दोस्तों। और हमारी इसकी पिस्टन की टॉपिंग भी एकदम बराबर है, एक्यूरेट। पिस्टन की टॉपिंग ही ठीक होना चाहिए, अगर पिस्टन ओवर होगी तो बाल टकराने का डर रहेगा। पिस्टन भी हमारी ओके है, बिल्कुल टॉपिंग सही है पिस्टन की। इसका मैंने जैसा आपके लिए बोला था कि मैं आपको इसका हेड फेस कराऊंगा, इसका हेड भी मैंने फेस करा दिया। आप देख सकते हैं बिल्कुल एकदम मलाई जैसा बिल्कुल हो गया इसका हेड, एकदम फेस इसका बिल्कुल। और ये है इसका गैस्केट का ओरिजिनल का रैपर, ये देख सकते हैं इसका पार्ट नंबर, ये पार्ट नंबर है, और इसका रेंट रेट है 785 रुपये, और ये है इसका गैस्केट। अब मैं इसका गैस्केट लगाऊंगा तो ये मेरा हेड फेस के कंप्लीट हो चुका है, और मैं अब ये केम लगाने जा रहा हूँ। ये है इंटेक की केम, ये इंटेक वाली केम है, ये मैं इसमें लगा रहा हूँ। ये इंटेक की केम है, और ये इसकी एग्जॉस्ट वाली केम है। और ये इसकी आगे वाली इसकी कैप है, ये 1 नंबर की, ये कंप्लीट कैप होती है दोनों की एक ही। ये 2 नंबर एग्जॉस्ट वाली केम है। हेलो हाँ, ये इसका टाइमिंग चैन एडजस्टर है, ये इसका पार्ट नंबर है, ये इसके प्रिंट रेट है 14 से 93 रुपये। एडजस्टर इसका ये है, ये इसका एडजस्टर है।
ये इसका एडजस्टर है, ओरिजिनल एमजीपी का ये। और ये इसकी टाइमिंग चेन का रैपर, ये इसका पार्ट नंबर मिटा हुआ है। और ये इसकी ओरिजिनल चैन ये है, टाइमिंग चैन ये टाइमिंग चैन है इसकी। दोस्तों मैंने इसका टाइमिंग मिला दिया है, इसका टाइमिंग मिल चुका है। इसका क्रैंक का टाइमिंग ये है, ये नीचे ये इस पे जो एक जो चैन में जो कलर वाली है इससे मिलाना है, इस डाउट से। और काटर टॉप पे लेनी है, काटर सीध में रखनी है इस निशान के। और बाकी जो केम के जो एग्जॉस्ट वाली केम का निशान ये है और इंटैक वाली केम का निशान ये है। और इन्हें ये मिलाना और नीचे निशान ये वाले मिलाने हैं इससे। ये हमारा टाइमिंग मिल चुका है, इसका रेडी हो गया है। और ये मैंने एडजस्ट रखा है, अब ये थोड़ी चैन ये ढीली है, बाकी एडजस्ट खींचूंगे, ये चैन टाइट हो गई हमारी। तो हमारी ये गाड़ी कंप्लीट हो चुकी है और मेरा इंजन स्टार्ट है, आप देख सकते हैं। इंजन बिल्कुल स्टार्ट है गाड़ी का। आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट करें, लाइक करें और फेसबुक पर मेरे चैनल को फॉलो करें।